क्या तुमने कभी सोचा हमें हिचकी क्यों आती है? मतलब हमें तो बचपन में ये बताया गया है कि जब हमें कोई याद करता है तो हमें हिचकी आती है। तो देखो, हमारे लंच के नीचे और पेट के ऊपर एक डायफ्राम नाम की मसल होती है। ये डायफ्राम ऊपर नीचे होते हैं जब हम सांस लेते हैं ताकि लंच को जगह मिल सके अपने अंदर हवा भरने के लिए। पर होता क्या है, जब हम जल्दी जल्दी खाना ठूसते हैं, इतना खाना ठूस लेते हैं कि पेट में जगह ही नहीं बचती है। तब हमारा पेट फूल जाता है और फूलने की वजह से इसे जगह ही नहीं मिलती है ऊपर और नीचे करने के लिए। तो डायफ्राम अजीब तरह से काम करने लगता है जिससे लंग्स भी अच्छे से काम नहीं कर पाते हैं और इसकी वजह से गले में मौजूद एक मसल जो सांस लेते वक्त खुलती है और बंद होती है उसके भी दौरा पड़ जाती है और इसकी वजह से हमें हिचकी आती है।